लास्ट वाला टाइम से काफी लोग बोल रहे थे कि मैम आप अमृतसर जा रहे हो, यानी कि कल और परसों अमृतसर आ रहे हैं जैसे कि आपको पता ही है, तो क्या पीछे से स्टॉक अवेलेबल रहेगा, सेल और रहेगी? तो यस, द सेल इज टोटली ऑन और नए नए प्रोडक्ट्स भी आए हैं जैसे कि मैं आपको दिखा दी। मैम जो जिस तरह वायरल हुई सी वीडियो उस तरह का कुछ नहीं सीगा, मतलब ब्रांडेड कुछ नहीं सी। लिता थे के हम देखने की भी तो छड़ना पवे। क्वालिटी वाइज कितना? क्वालिटी कुछ है खास नहीं है, इतना तो मीशो तो भी मिल जाएगा। बिल्कुल तुसी देख सकते हो कि रश इतना है ते मगर मैनेज करने वाला इतने कोई भी स्टाफ नहीं नज़र आ रहा, ना मैंने इतने स्टाफ का एक भी बंदा नहीं नज़र आ रहा, ना इन्हों की मेन हैड नज़र आ रही है कि जिदा आप गलबात करके देखिए। जलंधर तो आए हैं स्पेशली सिर्फ इन्हों का लाइव सैशन देखे इंस्टाग्राम से, बट जो चीज़ इन्हों की कहते हैं ना कि उच्चा उची दुकान फीका पकवान, सेम डिटो ही चीज़ हुई है। ਨਿਹਾਇਤੀ ਬਦਤਮੀਜ਼ ਔਰਤ ਜਿੰਨਾ ਲਾਈਵ ਤੇ ਇੰਨਾ ਹੱਸ ਹੱਸ ਕੇ ਅਸੀਂ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਆ ਰਿਹਾ ਔਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਤੇ ਅੱਧੇ ਵਹਿ ਭਾਗ ਲਗੇ ਹੈ, ਮਤਲਬ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢ ਰਹੀ ਹੈ, ਟੇਬਲ ਤੇ ਖੜੀ ਹੋ ਕੇ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢ ਰਹੀ ਹੈ ਉੱਚੀ ਉੱਚੀ ਸਭ ਨੂੰ, ਕੈਲਕੂਲੇਟਰ ਤੇ ਬਿੱਲ ਬਣਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਇੰਨੀ ਲੰਬੀ ਲਾਈਨ, ਪਹਿਲੇ ਲੋਕੀ ਬਾਹਰ ਖੜੇ ਰਹਿਣ ਫਿਰ ਅੰਦਰ ਖੜੇ ਰਹਿਣ। ਬਾਹਰ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਦੂਜੇ ਦੀ ਥਾਲੀ 'ਚ ਲੱਡੂ ਵੱਡਾ ਲੱਗਦਾ, ਬਸ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਸੀਨ ਲਿਖਾਇਆ ਕਿ ਬਸ ਹਾਂ ਵੀ ਹਾਈਲਾਈਟ ਕੀਤਾ ਕਿ ਇੱਥੇ ਆਹ ਚੀਜ਼ ਹੈਗੀ, ਜਦਕਿ ਸਾਡੇ ਇੱਥੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੇਲਸ ਲੱਗਦੇ ਨੇ। ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਜਨਤਾ ਕੱਲ੍ਹ ਆਉਣੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਕਹੋਗੇ? ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹੀ ਕਹਾਂਗੇ ਕਿ ਬਿਲਕੁਲ ਆਪਣਾ ਟਾਈਮ ਵੇਸਟ ਨਾ ਕਰੋ, ਔਰ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਆ ਵੀ ਰਹੇ ਹੋ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਪੈਸੇ ਵੇਸਟ ਕਰਕੇ ਜਾਓਗੇ, ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਹੋਰ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਰੋਗੇ, ਜੇ ਕੁਛ ਲੈ ਕੇ ਵੀ ਜਾਓਗੇ ਤਾਂ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਮੈਂ ਹਾਂ ਸਾਇਆ ਸਿੰਘ ਅਤੇ ਅੱਜ ਮੈਂ ਆ ਪਹੁੰਚੀ ਹਾਂ ਰਜਿੰਦਰਾ ਗਾਰਡਨ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਬਹੁਤ ਹੀ ਫੇਮਸ ਵਲੋਗਰ, ਇੰਸਟਾਗ੍ਰਾਮ ਵਲੋਗਰ ਅਤੇ ਬਿਜ਼ਨਸ ਵੂਮੈਨ ਹੈ ਜੋ ਕਿ ਸਹਿਜਲ ਕੌਰ, ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਹੀ ਹੋਏਗਾ ਇੰਸਟਾਗ੍ਰਾਮ 'ਤੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਫੇਮਸ ਨੇ, ਇੱਥੇ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਹੋਏ ਨੇ ਬ੍ਰਾਂਡ ਜੋ ਕਿ ਕੋਸਮੈਟਿਕ ਦਾ ਬਿਜ਼ਨਸ ਕਰਦੇ ਨੇ ਔਰ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਬ੍ਰਾਂਡ ਨੂੰ ਰਿਲੀਜ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਔਰ ਇੱਥੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਇਹ ਵਿਜ਼ਿਟ ਕੀਤਾ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਐਗਜੀਬਿਸ਼ਨ ਲਗਾਈ ਹੋਈ ਹੈ, ਆਪਾਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਰਿਹਾ ਔਰ ਪਬਲਿਕ ਦਾ ਵੀ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਰਿਹਾ, ਕਿ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਬ੍ਰਾਂਡ ਦਿਖਾਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਖਰੀਦੇ ਇੱਥੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲੇ ਕਿ ਨਹੀਂ ਮਿਲੇ, ਔਰ ਆਪਾਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਕੇ ਦੇਖਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ। ਸੋ ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਸ਼ੋਪਿੰਗ ਕਰਨ ਅੱਜ ਆਏ ਹੋਏ ਹਾਂ ਐਗਜੀਬਿਸ਼ਨ 'ਤੇ, ਤਾਂ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਰਿਹਾ? ਮੈਮ ਜੋ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵਾਇਰਲ ਹੋਈ ਸੀ ਵੀਡੀਓ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ, ਮਤਲਬ ਬ੍ਰਾਂਡਿਡ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਰਸ਼ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ, ਲੋਕ ਚਾਰ ਚਾਰ ਪੰਜ ਪੰਜ ਘੰਟੇ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਖੜੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਡੋਰ ਮਤਲਬ ਬੰਦ ਕਰਤੇ, ਅਗਰ ਐਗਜੀਬਿਸ਼ਨ ਲੱਗੇ ਡੋਰ ਬੰਦ ਨਹੀਂ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ। ਕਿੰਨਾ ਦਾ ਬ੍ਰਾਂਡ ਆਇਆ, ਕਿੱਥੋਂ ਆਏ ਨੇ ਪਤਾ ਕੁਛ? ਇਹ ਮੈਮ ਆਏ ਨੇ ਬਿਊਟੀ ਦਾ ਮੋਦਰ ਤੋਂ, ਦਿੱਲੀ ਤੋਂ। ਦਿੱਲੀ ਤੋਂ? ਹਾਂਜੀ। ਅਤੇ ਉਹ ਬ੍ਰਾਂਡ ਵਗੈਰਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮਿਲੇ? ਨਹੀਂ, ਬ੍ਰਾਂਡ ਵਗੈਰਾ ਨਹੀਂ, ਹੁਣ ਐਕਚੁਅਲੀ ਸ਼ਾਮ ਪੈ ਗਈ ਹੈ ਅਤੇ ਰਹਿੰਦ ਖੂੰਹਦ ਹੀ ਰਹਿ ਗਿਆ ਸਮਾਨ। ਕਿੰਨੇ ਵਜੇ ਦੇ ਆਏ ਹੋਏ? ਅਸੀਂ ਘਰੋਂ ਮੈਮ 3:30 ਦੇ ਨਿਕਲੇ ਹੋਏ ਹਾਂ। ਹਾਂਜੀ, ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਕਹਿਣਾ? ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਤਾਂ ਕੁਛ ਖਾਸ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ, ਕੁਛ ਇੰਨਾ ਹੈ ਨਹੀਂ ਇੱਥੇ, ਬ੍ਰਾਂਡ ਦਾ ਤਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਬਿਲਕੁਲ ਬਚਿਆ ਹੋਇਆ ਮਾਲ ਰਹਿ ਗਿਆ, ਅਤੇ ਬਿਲਿੰਗ ਵਾਸਤੇ ਇੰਨੀ ਲੰਬੀ ਲਾਈਨ ਹੈ ਜਿੰਨੀ ਸ਼ਾਇਦ ਅੰਦਰ ਆਉਣ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀਗੀ ਹੁਣ, ਅਤੇ ਲੜ ਹੀ ਰਹੇ ਹਾਂ ਇੱਥੇ ਤਕਰੀਬਨ ਸਾਰੇ, ਕਿਸੇ ਦਾ ਕੋਈ ਸਟਾਫ ਨਹੀਂ ਵਧੀਆ, ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਸਟਾਫ ਦੀ ਡੀਲਿੰਗ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਸੀ? ਚੀਕਾਂ ਹੀ ਮਾਰ ਰਹੇ ਹੈ, ਪ੍ਰਾਈਸ ਵੀ ਨਹੀਂ ਦੱਸ ਰਹੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਸਿੱਧਾ ਬਿਲਿੰਗ 'ਤੇ ਹੀ ਦੇਖ ਲੈਣਾ, ਮਤਲਬ ਇੰਨਾ ਸਮਾਨ ਅਸੀਂ ਇਕੱਠਾ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਉਹ ਅਤੇ ਪ੍ਰਾਈਸ ਵੀ ਨਹੀਂ ਦੱਸਿਆ। ਤੁਸੀਂ ਕੁਛ ਖਰੀਦਿਆ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਲਿੱਤਾ ਤਾਂ ਹੈਗਾ, ਹੁਣ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕੀ ਪਤਾ ਛੱਡਣਾ ਪਵੇ। ਕੁਆਲਿਟੀ ਵਾਈਜ਼ ਕਿੱਦਾਂ? ਕੁਆਲਿਟੀ ਕੁਛ ਹੈ ਖਾਸ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਇੰਨਾ ਤਾਂ ਮੀਸ਼ੋ ਤੋਂ ਵੀ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ। ਮੈਮ ਹਾਂਜੀ, 3 ਟਾਈਮ ਤਾਂ ਮੋਰਨਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਚੁੱਕੇ ਆ, ਇਸ ਟਾਈਮ ਐਂਟਰੀ ਹੋਈ ਸਾਡੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਦੇਰ ਪਹਿਲਾਂ, ਅਤੇ ਹਜੇ ਸ਼ੋਪਿੰਗ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ? ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਆਲਮੋਸਟ। ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਲੱਗਾ ਇੱਥੇ ਆਉਣ? ਸਭ ਕੁਝ ਤਾਂ ਵੈਸੇ ਸਟਾਕ ਆਲਰੇਡੀ ਖਤਮ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ ਸੀ। ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ? ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ, ਬਟ ਜੋ ਬ੍ਰਾਂਡ ਸਾਨੂੰ ਚਾਹੀਦੇ ਸੀ ਉਹ ਮਿਲ ਨਹੀਂ ਪਾਏ, ਆਲਰੇਡੀ ਕਾਫੀ ਕਸਟਮਰਸ ਨੇ। ਮੈਂ ਸੁਣਿਆ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਸੀ ਕਿ ਮਗਰ ਇੱਥੇ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਅਵੇਲੇਬਲ ਹੋ ਵਾਲਾ। ਮੈਂ ਉਹੀ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹਾਂ ਕਿ ਜੋ ਬ੍ਰਾਂਡਸ ਮੈਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ ਉਹ ਆਲਰੇਡੀ ਸਟਾਕ ਨਿਕਲ ਚੁੱਕਿਆ ਸੀ, ਸੋ ਸਾਡਾ ਤਾਂ ਮਤਲਬ ਸ਼ੌਕ ਨਹੀਂ ਪੂਰਾ ਹੋਇਆ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ। ਚਲੋ ਜੋ ਵੀ ਸੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤ ਪਰਚੇਜ਼ ਕਰ ਲਿਆ। ਥੈਂਕ ਯੂ। ਸੁਬਹਾ 12 ਵਜੇ ਆਏ ਹੋਏ? तो अभी तक आपकी शॉपिंग नहीं खत्म हुई? शॉपिंग खत्म हो गई है, ये बिलिंग की लाइन है लंबी। अच्छा, ये बिलिंग की लाइन है सारे, तो अभी तक बिल ही नहीं हुआ? नहीं, अभी तक नहीं। सुबह 12 बजे के आप आए? हाँ जी। तो कैसा एक्सपीरियंस है आपका, और स्टाफ के बारे में क्या कहना चाहोगे, जो कुछ दिखाया वही कुछ मिल रहा है या नहीं मिल रहा? हाँ, ये बात तो है, जो सामान उन्होंने दिखाया था वो तो मिल रहा है, और स्टाफ भी बहुत अच्छा है, तो मतलब काफ़ी अच्छी तरह से बात कर रहे हैं वो। अच्छी बात कर? हाँ, ठीक है, अच्छी तरह से बात किया उन्होंने, अच्छी तरह से हैंडल किया है सबको। आपका एक्सपीरियंस गुड रहा? हाँ जी। कितों आए आप? इधर लोकली। लोकल से? हाँ। आपका क्या एक्सपीरियंस है?
अच्छा था बट टाइम मैनेजमेंट बहुत ना क्राउड बहुत था बाहर, 2.5 घंटे वेट किया है हमने, तो 2.5 घंटे किए ऑफिस से आके, कोई तो 11 बजे के बाहर ही खड़े हैं, तो बिल्कुल मैनेजमेंट तो बिल्कुल भी प्रॉपर नहीं था। बाकी स्टॉक भी काफ़ी सेल हो चुका है तो अब जो मिला है वो ले लिया। बिल्कुल तुसी देख सकते हो कि रश इन्ना है ते मगर मैनेज करने वाला इतने कोई भी स्टाफ नहीं नज़र आ रहा, ना मैंने इतने स्टाफ का एक भी बंदा नहीं नज़र आ रहा, ना इन्हें मेन हैड नज़र आ रही है कि जितना आप गलबात करके देखिए कि उन्होंने इस बारे से कहना है। मैंने पब्लिक ही नज़र आ रही है और पब्लिक के चंगे कई माड़े ने, आप होर भी जाने गलबात करके देखा कि होर की आना। इतने जेंट्स भी देख सकते हो, तुम जेंट्स भी लगे हुए हैं लाइन में और यह सारी लाइन तुम देख सकते हो सारी बिलिंग वाली लाइन है। आप स्टाफ ने भी गलबात करके देखा कि उन्होंने अमृतसर फर्स्ट विजिट और किदा का इन्हों का एक्सपीरियंस है कस्टमर के नाल और अमृतसर के लोगों के नाल इन्हों का किदा का रहा। हैलो मैम। हैलो, पहले तो स्वागत है तुम्हारा अमृतसर के। पहली बार विजिट है तुम्हारा? हाँ जी, मेरा फर्स्ट टाइम विजिट है। किस तरह का एक्सपीरियंस है? हमारा बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा, लोगों ने बहुत सारा प्यार दिया, इतनी सारी पब्लिक आई हमारे लिए, थैंक यू सो मच। कुछ लोगों का कहना है कि जो कुछ इन्होंने प्रोडक्ट दिखाए थे, कुछ ब्रांड दिखाए थे, वो ब्रांड यहाँ पे आए नहीं है, दिखाया कुछ था और भेजा यहाँ पे कुछ लाया गया। दो तीन तरह के स्टॉल लगे, कॉस्मेटिक्स के अलग है, स्टेशनरी प्रोडक्ट्स के अलग है, इलेक्ट्रॉनिक्स के अलग है, तो मैंने पर्सनली स्टेशनरी प्रोडक्ट्स का जो है वो लगाया था। बाकी कॉस्मेटिक्स के लिए आप उन लोगों से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो जैसे कि बाहर मैंने लोगों से बाइट ली है और वो कह रहे थे कि हम 10 बजे के आए अभी तक अंदर ही नहीं जाने दे रहे, उनके बारे में क्या कहना? उन्होंने प्यार इतना दिया कि इतनी भीड़ थी यहाँ पे, तो ये कब तक सेल है? ये कल तक है, कल शाम तक। कल शाम तक है, ठीक है, थैंक यू मैम। जिहड़े ओनर ने जिन्होंने इतने अमृतसर आन के एग्जीबिशन लगाई, आप उन्होंने भी गलबात करके देखा कि उन्होंने एक्सपीरियंस की कहना है अमृतसर बारे। हेलो मैम, सत श्रीकाल। हेलो, सत श्रीकाल। तो मेरा अमृतसर का ही फर्स्ट एक्सपीरियंस था जो कि बहुत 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 अनएक्सपेक्टेबल और बहुत अच्छा रहा, बट आई एम रियली सॉरी जिन्हें मैं सेटिस्फाई नहीं कर पाई, बिकॉज अनफॉर्चुनेटली या फॉर्चुनेटली कह लो, हमारा जो एक्सपेक्टेशन था वो 100 से 200 का क्राउड का था, बट अनफॉर्चुनेटली या फॉर्चुनेटली कह लो 5000 से ज़्यादा पब्लिक आज इकट्ठी थी, तो हमारा मैनेजमेंट बहुत ही पुअर रहा, क्योंकि हमने जो मैनेजमेंट करा था वो 100-200 से के एक्सपेक्टेशन से करा था, एंड फॉर्चुनेटली 5000 लोगों का क्राउड था, बट अनफॉर्चुनेटली हम प्रॉपरली मैनेज नहीं कर पाए, बट हम अगली बार फॉर श्योर ध्यान रखेंगे, एंड लोगों को हमारा सामान इतना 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 पसंद आया उसके लिए मैं बहुत खुश हूँ। तो आप नेक्स्ट टाइम कब आएंगी? बहुत जल्दी। अच्छा एक्सपीरियंस रहा? बहुत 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 अच्छा, बहुत अच्छा लगा पंजाबियों से मिलके अमृतसर में आके, बहुत अच्छा लगा। ठीक है मैम, हम भी उम्मीद करते हैं कि आप नेक्स्ट टाइम फिर आएँ और हमारे अमृतसर से ऐसे ही प्यार लेते रहे। तो ये थे हमारे सैजल कौर जो कि मेन बंदे हैं, यहाँ के मेन ऑनर है जिन्होंने ये एग्जीबिशन लगा रखी है। सो हम बाहर भी पब्लिक से और रिव्यू लेंगे, उनका क्या कहना है इनके बारे में? असी जलंधर तो आए हैं स्पेशली सिर्फ इन्हों का लाइव सैशन देखे इंस्टाग्राम से, बट जो चीज़ इन्हों की कहने ना कि उच्चा उची दुकान फीका पकवान, सेम डिटो ही चीज़ हुई है और इन्ना एक्सपायरी समान। और जो तो मैं इन्होंने पूछा कि मैम ये एक्सपायरी समान है यदा की यूज़ करा, असी कोई साइड इफेक्ट कहते अज तक तो कोई साइड इफेक्ट हो ही नहीं, वैसे तो एक्सपायरी यूज कर रही है प्रोडक्ट्स, पहले उन्होंने पूछो तू खुद यूज कर रही है प्रोडक्ट्स, सानू तू कह रही है ना यूज कर, इन्ना बेकार माल। और मैनू यह नहीं समझ आ रही कि तू जो है ना दिखांदे ओ नहीं हुंदा हैगा, मतलब इन्नी मतलब बेकार है ना, अपने छोटे बच्चों ने इतनी दूर तो आया बट कोई बेनिफिट नहीं हैगा आंदा, कोई कुछ वेस्टेज ऑफ टाइम वेस्टेज ऑफ मनी। मैम नहायती बदतमीज औरत, जिन्ना लाइव ते इना हस हस के ऐसी अमृतसर आ रहे अमृतसर आ रहे और अमृतसर ते अद्धे वह भाग लगे है, मतलब गालां कढ़ रही है टेबल ते खड़ी होके गालां कढ़ रही है उच्ची उच्ची सब नु, कोई बोलन दी अकल नहीं, कोई स्टाफ नु अकल नहीं, कैलकुलेटर ते बिल बना रही है, इन्नी लंबी लाइन, पहले लोग बाहर खड़े रहन फिर अंदर खड़े रहन, बहुत बदतमीज बदतमीजी की सारा स्टाफ ही है, पूरे स्टाफ ने सीन कीता पे ऐ दे कि जिवें बाहर दा कहंदे दूजे दी थाली च लड्डू वड्डा लगदा, बस इन्हां ने ए सीन दिखाया कि बस हां भी हाईलाइट कीता कि इत्थे आ चीज लगी, जद कि साडे इत्थे ज्यादा सेल्स लगदे ने, आही लिपस्टिक जिहड़ी इन्हां ने 50-50 दी नकली क्वालिटीज दी लगाईयां होईयां अपने इत्थे 20-20 रुपए दी मिलदी स्मैलिस, इहनों चंगा बंदा इत्थे आण नालों चंगा इहने रश फसण नालों चंगा बंदा आईडिया चल जे, आईडिया जाके इन्नी डिमांड पूरी होई नहीं मैम, आईडिया मार के बहुत बेस्ट है मैम, चीज आ कि आपा लोग ये वेदे है कि बाहरो आया बंदा तो बहुत वधिया ब्रांड लेके आया, जद कि इदां दा कुछ नहीं हुंदा, ब्रांडेड सामान कोई भी नहीं सीगा, सब कॉपी सीगी और सब डुप्लीकेट माल और सब खराब माल। जनता कल लानी है उन्होंने की कहोगे? उन्होंने यही कहोंगे कि बिल्कुल अपना टाइम वेस्ट ना करो और अगर तुम आ भी रहे हो तो अपने पैसे वेस्ट करके जाओगे, इस तो इलावा और कुछ नहीं करोगे, जो कुछ लेके भी जाओगे तो।
जी जी साढ़े सामने ही आए ने बटाले तो इन्नी दूरों बंदा चल के आया ता डिली स्पेशल साढ़े घर कोई मेहमान आंदा आपां उहदे लई इन्ना वधिया स्वागत करदे उन्होंने गेट तो एंट्री तक नहीं करन दित्ती अगले पेट्रोल खर्च के आए ने समान लैण आए ने बट रिक्वायरमेंट तो पूरी करो एटलीस्ट उन्होंने तुम अंदर तो जान दो चैक करेंगे अगले मॉर्निंग फिर आ जाएंगे उन्होंने गेट एंट्री नहीं करन दी फिर इन्नी दूरों आने का की फायदा यार तुम एग्जीबिशन लगवाई इन्नी दूरों आए भी जेते फिर टाइमिंग तुम पहले नाले दे रहे हो मॉर्निंग 8 बजे तक शाम की इवनिंग की फिर तुम 7 बजे क्लोज कर रहे हो एक कोई है थोड़ी ना टाइम टेबल भी खाली गए आए हैं तो खाली गए हैं पागल बना देंगे ठीक है वर्गिया जनानियां घरों जिन्हें रोटी बनानी होंगी वेख के फोन चेक करके मिनटों मिनट लालच आ जाए इन्ना नहीं पता घ्यो की जगह से पानी बेचन दे कुछ नहीं है जलंधरों आए इन दूरों सवेर से आके बैठे हाँ समान की है ही कुछ नहीं हैगा बेकार समान एक्सपायर डेटा ही किया कुछ भी नहीं हैगा सही गल मैडम डेट ओवर सब जी ਤੁਸੀਂ ਕਿੰਨੇ ਵਜੇ ਆਏ ਜਲੰਧਰ ਆਏ ਅਸੀਂ 11 ਵਜੇ ਆ ਗਏ ਆਪਾਂ 11 ਵਜੇ ਆ ਕੇ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਥੋੜਾ ਘੁੰਮ ਜੇ ਬੰਦ ਕਰਤਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਦੁਬਾਰਾ ਇੰਨੀ ਦੂਰੋਂ ਆਏ ਲੋਕ ਥੋੜਾ ਜੇ ਟੁੱਟੇ ਨਾ ਅੰਦਰ ਪਤਾ ਨਾ ਕਿਉਂ ਟੁੱਟਣ ਇਦਾਂ ਆਉਂਦਾ ਬਸ ਬਹੁਤ ਦੇਰ ਕੇ ਆਏ ਹੋਏ ਆ ਕੁਛ ਵੀ ਮਤਲਬ ਅੱਛਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਾ ਜੋ ਵੀ ਦੇਖ ਰਹੇ ਆ ਇਤਨੀ ਰਫ ਲੈਂਗੁਏਜ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਨਾ ਇੱਕ ਲੜਕੀ ਕੇ ਸਾਥ ਮੇਰਾ ਝਗੜਾ ਹੋ ਗਿਆ ਥਾ ਅੱਛਾ ਵੋ ਬਹੁਤ ਰਫ ਲੈਂਗੁਏਜ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਇਹ ਮੇਰੇ ਕੋ ਅੱਛਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਾ ਇਤਨਾ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਵੋ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਮੇ ਆਏ ਆ तो अच्छे तरह से बिहेव करें हम इतनी दूर से आए हैं बच्चों के साथ आए हैं तो देख लो कुछ नहीं लेके जा रहे वो बोले इतना मैंने पॉलीथिन भरा था कह रहे लाइन पे लगो बच्चा रो रहा है छोड़ के आगे बाकी ठीक है आए हैं वेलकम अमृतसर जिवें कि तुसीं देखिया लोगों के बहुत ही ज़्यादा रोश जताया जा रहा वा जो कि सवेर तो आए हुए थे शाम के 8 बज चुके ने भुखे पाने कई छोटे छोटे बच्चों के नाल भी आए थे और कई चंगे आंसर भी सी कई माड़ा एक्सपीरियंस भी रहा है तो उत्थे ही सैजल कौर का कहना है कि उन्होंने आप कैमरे के अगे उन्होंने कहा है कि साढ़े को गलती हुई है मैनेजमेंट नहीं इन्ना को हो पाया इन्ना को इन्ना मैनेज तो अगे तो असी दावा करते हैं कि वधिया असी करन दी कोशिश करांगे अमृतसर और फिर तो आवांगे उन्होंने पॉजिटिव ही आंसर सी कि सानू अमृतसर दे विचों बहुत ज़्यादा प्यार मिलिया तो आप गलबात भी की तुसी देखे है सारिया ने सैजल कौर जी दे नाल ते बाकी उन्होंने पूरा दावा किया पूरा कॉन्फिडेंट दिता अमृतसर के लोगों कि असी अगली बार बहुत ही वधिया करन दी कोशिश करांगे उत्थे मैं तुहाड़े नाल इजाजत चाहनी है मैं तुहाड़े नाल साया सिंह ते मेरे नाल कैमरामैन महक सरपाल